बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड डे डियर फ्रेंड्स। प्यारे दोस्तों, सज्जनों, मित्रों, ग्रानो मलगरो, यारानो, गुडनो, कॉमरेड्स। कल आप लोगों ने भी सुना होगा, एक अंदोनाक वाकया हुआ है। हिंदुस्तान का, एयर इंडिया का एक मुसाफिर बरदार त्यारा जो अहमदाबाद से यूके जा रहा था, लंदन जा रहा था, वो हादसे का शिकार हुआ। जो मेरा थोड़ा बहुत एविएशन का नॉलेज है, मैं आपसे शेयर करूंगा। कुछ मैंने और एक्सपर्ट्स को सुना है, खासकर मगरबी ममालिक के जो फिजाई उमूर के माहिरीन हैं, उनको मैंने सुना है कि क्या हुआ है। अच्छा, ये दूसरा बड़ा हादसा था जो हिंदुस्तान में हुआ। अगर आप लोगों को याद हो, 12 नवंबर 1996 को एक सऊदी एयरलाइन का जहाज था और एक कजाकिस्तान का जहाज था। सऊदी एयरलाइन का जो था वो बोइंग 747 था और कजाक का IL-76 था। उनका कोलिशन हुआ था, उनका टकराव हुआ था। एक शहर है छोटा सा जिसे कहते हैं चक्री धादरा, दिल्ली से 100 किलोमीटर मगरब की सिमत है। सऊदीयन जहाज दिल्ली से दहरान जा रहा था और जो कजाकिस्तान का जहाज था वो दिल्ली लैंडिंग के लिए आ रहा था। तो उसमें मतलब गलती कजाकिस्तान के जहाज की थी, क्योंकि उसको जिस हाइट पे होना चाहिए था उस पे वो नहीं था। उसको एयर ATC ने कहा था कि आप 15,000 कुछ उस पे रहो, तो वो 14,000 पे था और ये 14,500 पे था। जब इसको रियलाइज हुआ कि मैंने ऊपर जाना है, तो ऊपर जाने के चक्कर में ये आके टकराया। तो 349 लोगों जो है इसमें मारे गए थे और ये हिंदुस्तान का सबसे बदतरीन फिजाई हादसा था और दुनिया का जो है दो मिड एयर कोलिजन का जो है सबसे वर्स्ट वो था। कल का जो वाकया हुआ है, जो एयर इंडिया का 171 फ्लाइट का जो था, ये दूसरा सबसे अ, सबसे मैं क्या कहूँ कि इंतहाई अफसोसनाक हादसा है, जिसमें 242 लोग सवार थे, 241 की मौत वाकई हुई है। उसमें एक साहब बच गए हैं और बाकी कुछ लोग जो थे, 40 से ज्यादा लोग जो है वो जिस हॉस्टल पे ये गिरा है वो वहां पे लोग मारे गए हैं। अ, जो बंदा खुशकिस्मत आदमी था जो बचा है, उसका नाम है विश्वास कुमार रामेश। वो 11A सीट पे था और लकीली वो जहाँ पे इमरजेंसी गेट है वो उसको खोल के निकल में कामयाब हुआ, जंप किया, वो बच गया। इस हादसे में जो लोग मारे गए, हमें बहुत अफसोस है उन पे। हम जो इनके लवाहिकीन हैं उनसे दिली अफसोस का इजहार करते हैं। इसमें जो मेरी नजर में जो मैंने सुना है, हुआ क्या है, ये बोइंग 787 ड्रीम लाइनर जिसे कहते हैं वो जहाज था और ये टेक ऑफ कर रहा था डेल्टा रनवे पे। माहिरीन ये कह रहे हैं कि डेल्टा रनवे जो है ये छोटी रनवे है, लगभग 1700 कुछ 1800 से जरा से कम इसकी लेंथ है, 1800 मीटर। ये जहाज जो था ये लगभग 240-245 टन इसका वजन था, जिसमें तकरीबन 70 टन फ्यूल था। जब इतना भारी जहाज हो तो इसको लंबी रनवे चाहिए होती है। लंबी रनवे वो कहते हैं कि कम से कम 2400 मीटर इसकी रनवे होनी चाहिए थी, वो ताकि वो उतनी देर में इतना मोमेंटम गेन करे, फिर हवा में आता है, उसके बाद थ्रस्टर लगा के फिर जहाज जो है वो क्रूजिंग ऑल्टीट्यूड पे चढ़ता जाता है। हुआ ये है कि छोटी रनवे पे इसने टेक ऑफ तो कर लिया, लेकिन उसको वो थ्रस्ट नहीं था जिसके ऊपर जा सकता, तो तकरीबन 33 सेकंड बाद ये क्रैश हो गया। और जब ये क्रैश हुआ तो उसके फ्लैप निकले हुए थे, जो बाद में ये रिट्रैक्ट कर रहा था पायलट इसका, और लैंडिंग गियर उसका नीचे था। हालांकि ये टेक ऑफ जब किया तो तकरीबन 600 फुट की हाइट पे ये पहुंचा है। जब जहाज 600 फुट पे पहुंचते हैं तो उसको लैंड ट्रैक करनी चाहिए, क्योंकि लैंडिंग गियर जो है वो बहुत ट्रैक करते हैं, वो जहाज को रफ्तार बढ़ने से रोकते हैं। इसलिए जो ही जहाज 500 को क्रॉस करता है तो लैंडिंग गियर वो रिट्रैक्ट कर लेता है। दूसरा, वो जो लोग कह रहे हैं कि जब उसने मेडे की कॉल की है तो उसके साथ वो कह रहा था कि इंजन मुझे थ्रस्ट नहीं दे रहा है। तो ये एक बड़ी खतरनाक सूरत हाल है कि जब, क्योंकि उस वक्त तक जब जहाज टेक ऑफ कर रहा होता है उसको मैक्सिमम पावर उसको इंजन में चाहिए होती है, ताकि वो उसको मुकर्ररा हाइट पे ले जाए, जहां से फिर वो क्रूजिंग ऑल्टीट्यूड पे पहुंच जाता है।
अ, कुछ और भी लोग बातें कर रहे हैं कि इसमें कुछ साजिशी में कुछ कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं कि इसमें बहुत गड़बड़ थी, कुछ रखा गया था जहाज में। लेकिन मेरे ख्याल में एक टिपिकल मिस्टेक थी और मैं इसको ह्यूमन एरर कहूंगा। ड्रीम लाइनर 787 बहुत अच्छा जहाज है, ये पहली दफा इसका हादसा हुआ है। इससे पहले 737 मैक्स जो है उनके हादसे हो चुके हैं। वो इसकी उनकी खराबी थी, वो डाइव पोजीशन में उसको ऑटो पायलट लेके जाती थी, वो फिर रिकवर नहीं हो पाता था। 787 तो बहुत सेफ जहाज था। इसमें वो एक ह्यूमन एलिमेंट जिसे कहते हैं वो मिस्टेक हुई है। दूसरा मेरा अपना ओपिनियन ये है कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा, खासकर गुजरात, ये इलाके, सिंध के, राजस्थान के इन इलाकों में टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। इस वक्त हवा बहुत थिन हो गई होती है, तो उसके लिए भी आपको एयरक्राफ्ट की रफ्तार ज्यादा तेज चाहिए होती है, बिकॉज थिन एयर में मतलब है कि जहाज के जो जो पंख जो परे हैं उसके नीचे आपको उसका फ्लो चाहिए होता है, बिकॉज डेंस एयर में जहाज तेजी से ऊपर चढ़ता है, थिन एयर में उसकी कम होती है उड़ान। अब तो जब ये एनटीएसबी वाले इसका वो करेंगे, हादसे की मालूमात करेंगे, तो फिर वो जराए सामने आएंगे। लेकिन एक चीज ये हुई है अच्छी चीज कि हमारे जो साबका वजीर आजम साहब है नवाज शरीफ साहब, उन्होंने बहुत अफसोस का इजहार किया है उन अमवात पे कि, और मोदी साहब को उन्होंने मैसेज भेजा है, काश वो उन 100 शहीदों को के लिए भी अफसोस का इजहार करते जिनको मोदी साहब ने पाकिस्तान में मिसाइलों का निशाना बनाया है और वो गरीब बच्चे शहीद हुए हैं। तो उनके ऊपर तो वो एक लफ्ज नहीं बोल पाए, इनके ऊपर इतना लंबा चौड़ा बयान दिया। तो साहब थोड़ा सा गरीबों का भी ख्याल किया करें। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग जिधर हैं सलामत रहें, खुश रहें, आबाद रहें। अस्सलाम वालेकुम।